अस्सलाम वालेकुम। लाट में हमारे पास बहुत ज़बरदस्त गोट के आए हैं। ये टाइप सी टू आईफोन है, एप्पल कंपनी वाला है। ये आप चेक कर सकते हैं, एप्पल कंपनी है और डिज़ाइन बाय एप्पल इन कैलिफोर्निया है। बेहतरीन गोट का है और ये फास्ट चार्जिंग ऑप्शन देते हैं और प्राइस बहुत कम है। ये 2 पेन वाला है, ये आप चेक कर सकते हैं। ये तकरीबन है 5 वोल्ट है आउटपुट, 5 वोल्ट है और 3 एम्पायर का है, तो मोबाइल को बहुत तेज़ी से चार्ज कर सकता है। और ये लाट में है, प्राइस बहुत कम है, सिर्फ आपको मिल जाएगा 500 रुपए में। ये एक बेहतरीन ऑफर है हमारे व्यूअर्स के लिए, तो जिसको भी ऑर्डर करने जल्दी जल्दी अपने लिए ऑर्डर बुक कीजिए। 500 रुपए का मिलेगा। अगर इसके साथ आपको केबल चाहिए टाइप सी वाला, तो ये भी आपको मिल जाएगा। 1 मीटर है, तकरीबन 1 मीटर से थोड़ा ज्यादा है, लेकिन 1 मीटर का है। ये इसके फीचर लिखा हुआ है, जबरदस्त क्वालिटी है और इसकी भी प्राइस 500 रुपए का मिलेगा। फर्स्ट चार्जिंग ऑप्शन वाला 500 रुपए का। तो ये केबल भी 500 रुपए का है, ओरिजिनल वाला केबल है। ये टाइप सी तो आईफोन है, इसमें ये लगते हैं। तो सिर्फ गोल्ड का 500 रुपए का है। अगर इसके साथ आपको केबल भी लेने तो फिर 1000 रुपए का पूरा चार्जर बनेगा। बेहतरीन क्वालिटी वाला है, आप चेक कर सकते हैं। इसकी पेन जबरदस्त क्वालिटी वाला है। तो जिसको भी ऑर्डर करने हमारे साथ व्हाट्सएप के नंबर पे रब्ता करें। 1 मीटर लॉन्ग केबल है ये, और ये फास्ट चार्जिंग देते हैं। تكنولوجيا टेक्नोलॉजी تكنولوجيا अशदन تكنولوجيا अपने मोबाइल को बिना वायर के चार्जिंग पे लगा सकते हैं। बस आपको करना क्या है, आपको इस पिन को अपने मोबाइल की चार्जिंग वाली जगह पे लगा देना है और अपने मोबाइल को इस गैजेट के ऊपर रख देना है। आपका मोबाइल अपने आप चार्जिंग पे लग जाएगा। अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो आपको हमारे चैनल होम गैजेट्स की बायो में इसका लिंक मिल जाएगा। जीरो से शुरू करने वाला कभी नहीं हारता। हमने जीरो से शुरू किया। इज्जत भी अल्लाह देता है, जिल्लत भी अल्लाह देता है। बताइए। تكنولوجيا टेक्नोलॉजी تكنولوجيا अशदन तू क्यों नहीं मान जाता? तू मेरे लेवल का नहीं है। बड़ाई ठाडी रे मेरी सनी देओल सी बाटी। जैसे बारिश कर देता। تكنولوجيا जगाने को खुदा का नाम काफी है, हजारों हम मिटाने को। दस्ती की राह पे कारवां
चार्जर 4000 का मिलेगा। ਸਾਡੇ ਹੁੰਦਾ ਆ ਹਵੇਲੀ ਅਕੈਡੀ ਲਾਹੌਰ ਯਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੂਰਮਾ ਲਾਹੌਰ ਯਾਰੇ ये है एप्पल का मैगसेफ 5000 mAh पावर बैंक, ठीक है। तो ये लोगो वगैरह मैंने इसलिए हाइड किया है, टिकटॉक पे एप्पल की प्रोडक्ट सेल करना अलाउ नहीं है। तो उसके बाद क्या कहते हैं, सबसे पहले हम बॉक्स ओपन कर लेते हैं। इसके अंदर हमें ये देखने को मिलता है बैटरी पैक 5000 mAh, जो हमारे आईफोन के बैक साइड पे कनेक्ट हो जाता है, चार्ज होने लग गया। और इसका मैग्नेट सिस्टम चेक करें। और ऑर्डर करने के लिए ऑर्डर नो पे क्लिक करें। अगर फुल इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, ठीक है, या वेबसाइट। Dünya alem duysun, dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun. Özledim başım ağrısı